अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर तारिक सरदार। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज आपको मैं एक सिंगल रेमेडी बताऊंगा और उसके ऊपर बात करेंगे। उस मौजूद ये है कि अगर हिचकी किसी को लग जाती है, अगर हिचकी लग जाती है तो हिचकी की मेडिसिन होती है। अमूमन लोग ये करते हैं कि हिचकी लगी है तो उसे इग्नोर करते हैं, हिचकी आ रही है बार बार। और बात ये होता है कि जैसा कि आप भी देखते आए, हम भी देखते आए हैं कि लोग कहते हैं कि जी पानी पी लो, हिचकी ठीक हो जाएगी। या कुछ लोग कहते हैं कि नमक थोड़ा सा आप मुंह में रखें, उससे आपकी हिचकी ठीक हो जाएगी। लेकिन इसके लिए ज़रूरी होता है कि अगर आपकी हिचकी ठीक नहीं हो रही और ये रूटीन बन गई है, बार बार आ रही है, बार बार आ रही है, और एक दिन बाद, 2 दिन बाद, और आपको मुसलसल रहती है, अगर तो 5 मिनट, 3 मिनट या 1 मिनट या 2 मिनट रहे तो चले कोई बात नहीं। लेकिन बाद पेशेंट में ऐसा होता है कि उन्हें हिचकी जो होती है वो आधा घंटा घंटा ठीक नहीं होती। अगर ऐसी सूरत हाल हो तो फिर उसके लिए ज़रूरी है कि उसको आपको मेडिसिन लेना पड़ेगी। अगर मेडिसिन नहीं लेंगे तो आपके साथ ये प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है। आज आपको हम उसके मुतल्लिका मेडिसिन बताएंगे और सिंगल मेडिसिन बताएंगे, एक ही मेडिसिन, जिससे आपकी हिचकी का मुकम्मल ट्रीटमेंट होगा और उससे आपकी हिचकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। लेकिन उससे पहले आप लोगों से जैसे हमारी गुजारिश होती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदेमंद हों। और उसके बाद जो जैसा कि मैंने आपको बताया अभी कि हिचकी की अगर मुसलसल आ रही है या घंटा रहती है या 1.5 घंटा रहती है, ऐसे पेशेंट होते हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है कि मेडिसिन यूज़ की जाए। अगर ये सूरत हाल आप देखें किसी के साथ या अपने पेशेंट के साथ या आप अपने घर में इर्द गिर्द जहाँ भी, अगर ये किसी को प्रॉब्लम हो कि हिचकी उसकी आदत रूटीन हो गई है कि उसको 1 दिन बाद 2 दिन बाद मुसलसल आ रही है, तो आप उसको जो मेडिसिन यूज़ कराएंगे उसका नाम मैं आपको बताने जा रहा हूँ। मेडिसिन का नाम है काली ब्रोम। मेडिसिन का नाम है काली ब्रोम। 30 पावर में इस्तेमाल कराएं। इससे आप 10 ड्रॉप इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह शाम दोपहर 3 टाइम आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हिचकी लगी हुई है उसी को तो आप इसको आधे घंटे के बाद भी रिपीट कर सकते हैं। मेडिसिन याद रखिए, काली ब्रोम 30 पावर में इस्तेमाल करें। इससे आपकी हिचकी की जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर किसी सिंगल रेमेडी के साथ आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी। अपना और अपने गर्दन व सबका ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।